किसी भी तरह की कफ संबंधी बीमारी। मान लीजिए कोई छोटा सा बच्चा है, उसको बहुत खांसी है, तो आप क्या करें कि इन बासे के पत्तियों को निचोड़ करके इसका रस निकाल लें, कूट करके रस निकाल करके सेवन कर सकता है। वासा थोड़ा सा अदरक का रस और उसमें शहद मिला करके आप चटा दीजिए, ये निरापद है और आप देखेंगे कि तुरंत 1 2 3 बार में ही एकदम खांसी बंद हो जाएगी। जो बाजार में बिकने वाले खांसी के सिरप हैं, आपको जान करके बहुत ही कष्ट होगा कि बहुत सारे ऐसे सिरप हैं जिसके अंदर सैक्रिन डाला जाता है, चीनी की जगह, मिठास की जगह न जाने क्या क्या डाला जाता है, न जाने कितने सारे केमिकल्स हैं। सर्दी जुकाम खांसी कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो सामान्यतया घर में सीजन परिवर्तन होने में, ऋतु परिवर्तन के समय में कभी भी हो जाता है। तो वो बहुत ही खतरनाक स्थिति में हम लोग जो बाजार की औषधियाँ दूसरी केमिकल्स वाली चीज़ें यूज़ करते हैं, वो बहुत ही खतरनाक है। क्योंकि जुकाम सर्दी आदि तो ये मौसम परिवर्तन होने पर प्राकृतिक रूप से शरीर के जो टॉक्सिन्स हैं निकलता है प्राकृतिक रूप से, तो हमें उसके लिए प्राकृतिक उपाय ही करना चाहिए। हालांकि बहुत सारे केमिकल आदि के सेवन के बाद में भी वो चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। हालांकि कभी कभी तो ऐसा देखा है मैंने, बहुत सारे ऐसे रोगियों को देखा है जो हमारे पास आते हैं, उनमें से जिनको बाद में दूसरी तरह की परेशानी हुई।